अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। ये है स्नोरिंग कैप। आज मैं आपको बताऊंगी कि इसे पहनना कैसे है। ये जो ब्लैक पोर्शन है इसे इस तरीके से आपको आपकी चिन पे लगाना है और यहाँ पर वेल्क्रो लगा है। आपको आपके फेस के हिसाब से इसे यहाँ पर चिपकाना है। ये इतना टाइट होना चाहिए कि ताकि आप रात को स्नोर ना कर पाए। और बैक साइड पे भी वेल्क्रो लगा है। आपको इस तरीके से वेल्क्रो पे चिपकाना है। सी कितना आसान है इसे पहनना। नमस्कार, ये है स्नोरिंग पैड और आज मैं आपको बताऊंगा इसे किस तरह से पहनते हैं। इस ब्लैक पोर्शन को आप अपने चिन पे लगाएंगे और अपने फेस के अकॉर्डिंगली इसे एडजस्ट करेंगे कुछ इस तरह। उसके बाद आप पीछे से भी आप इस तरह से एडजस्ट करेंगे। याद रखिएगा ये आपके चिन से चिपका रहा है ताकि आप स्नोर ना कर पाए। इतना आसान था ये स्नोरिंग पैड पहनना। चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल अवश्य दबाएं।